जिम तो गया था तू, पंप भी आया, पर देख मुझे, मैं फटा हुआ हूँ। रिपेयर के बिना कैसे ग्रो करूँ? मैं प्रोटीन हूँ, वर्कआउट के बाद आता हूँ रिपेयर के लिए। मुझे नहीं लोगे तो मसल बस टूटेगा, बनेगा नहीं। एनर्जी चाहिए ना ग्रो करने के लिए? मैं क्रिएटिन हूँ, एटीपी रिचार्ज करता हूँ ताकि नेक्स्ट वर्कआउट में तू और स्ट्रांग बने। तू सोता है तभी तो मैं काम करता हूँ। नींद कम तो रिकवरी 0।